हेलो गाइस, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम करने वाले हैं इस टनल के अंदर बाइक का साउंड, कि हमारी बाइक क्या कुछ साउंड निकाल के देगी। देख सकते हो गाइस आप, ये टनल है और इसके अंदर हमारी बाइक ये खड़ी, यहाँ पे देख सकते हो कैसी लग रही है गाइस। तो इसके अंदर हम देखेंगे कि हमारी बाइक कितना कुछ साउंड निकाल के देगी। हमारी बाइक के अंदर एक्रा बॉबी का एग्जॉस्ट लगा हुआ है, देख सकते हो आप। जो ये एक्रा बॉबी का एग्जॉस्ट लगा हुआ है और इसका डिबिगलर हमने निकाल रखा है फ़िलहाल अभी, तो जिससे देखेंगे कि क्या कुछ साउंड निकल के आता है, कितना लाउड साउंड रहेगा गाइस इसका। तो बने रहिए गाइस वीडियो में और देखते हैं कि क्या कुछ साउंड निकाल के आता है अभी हमारा। तो चलते हैं, पीछे से एक और बार वीडियो बनवाएंगे और देखते हैं कि और क्या कुछ साउंड निकाल के देती है, पीछे से जाने का क्या कुछ साउंड आता है। तो चलते हैं अभी। तो गाइस आपने चेकआउट कराई होगा कि क्या कुछ साउंड है। काफ़ी ज़्यादा लाउड साउंड आ रहा है गाइस, बहुत ज़्यादा लाउड आ रहा है गाइस, बहुत ज़्यादा लाउड। इतना लाउड कि बहुत, इतना मतलब टनल ये थोड़ा छोटा है पर लेकिन साउंड बहुत आ रहा है। और इसमें एकदम काफ़ी कट है तो उसकी वजह से बाइक थोड़ी स्लो हो जाती है, नहीं तो दीवार में जाके लग जाएंगे। तो देखते हैं एक बार और इधर से दोबारा से। तो गाइस चेक करा आपने कि क्या कुछ साउंड है, और गाइस कमेंट में बताना कि क्या कुछ साउंड आ रहा है हमारा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना गाइस। और ऐसे ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अब तक के लिए बाय बाय गाइस।